لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم صدق الله العظيم. یہ سورہ آل عمران کی 103 اور 104 105 نمبر آیتیں، یہ تین آیتیں میں نے جو ہے نا آپ لوگوں کے سامنے تلاوت کی ہیں. اس میں اللہ تعالیٰ مسلمانان عالم سے یہ اللہ تعالیٰ جو ہے واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا کہہ کر مسلمانان عالم سے مخاطب ہے کہ اے مسلمانوں، تم اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور فرقہ فرقہ مت ہو جاؤ. تو اللہ کی رسی سے مراد علماء اکرام اکثر جو بیان کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ رسی جو ہے وہ دو دھاگے یا دو چیزوں سے مل کے بٹنے کی وجہ سے جو ہے نا وہ رسی بنتی ہے. رسی اکیلی کوئی اس کو رسی نہیں بولتے، رسی میں دو مادے ہوتے ہیں، تو دونوں کو آپس میں جب لپیٹا جاتا ہے تو وہ جو ہے رسی کہلاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ اس میں لفظ رسی کو جو ہے استعمال کیا ہے مسلمانوں کے اتحاد کو بیان کرنے کے لیے. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، حبل کہتے ہیں رسے کو عربی میں. تو رسی کی جو ہے اللہ تعالیٰ یہاں پہ وہ مثال پیش کر کے یہ بیان کرنا چاہ رہا اللہ تعالیٰ کہ جس طریقے سے رسی دو چیزوں کے دو مادے کے آپس میں ملنے سے وہ رسی کہلاتی ہے، اگر اس کو ہم کھول دیں گے تو پھر وہ رسی باقی نہیں رہتی، نہ وہ رسی باقی رہتی نہ اس کے اندر جو ہے نا مضبوطی باقی رہتی. جب وہ دونوں آپس میں ملے ہوئے ہوتے ہیں تو پھر اس کے اندر مضبوطی آتی ہے. تو اسی طریقے سے اللہ اور اس کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، تو علماء اکرام بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ، احادیث اور اللہ تعالیٰ کا حکم قرآن کریم، یہ دونوں چیزوں کو جو ہے مسلمان مضبوطی سے اگر تھامے رہیں گے تو تفرقہ ان کے اندر نہیں ہوگا، وہ آپس میں ملے ہوئے رہیں گے، متحد رہیں گے. مگر اس وقت جو حالات ہیں ہمارے، ہر کوئی جتنے بھی فرقے بنے ہوئے ہیں ہر ایک کا جو ہے نا یہی کہنا ہے کہ ہم جو ہے اللہ اور اس کے رسول کو تھامے ہوئے ہیں. یہ جو حبل کا جو ذکر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، وہ حبل جو ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ، احادیث اور اللہ کی یہ کتاب قرآن کریم، یہ دونوں کو ہم تھامے ہوئے ہیں. جب یہ دونوں کو تھامے ہوئے ہیں پھر آپس میں یہ اتحاد کیوں نہیں ہے آپ کے، تفرقے میں کیوں مبتلا ہیں پھر آپ، فرقہ فرقہ کیوں ہیں؟ اس بات کو غور کرنے کی ضرورت ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ قرآن کریم جو بیان کر رہا ہے وہ حبل کے بارے میں، اس کو ہم لوگ سمجھے نہیں. خالی کہنے کے لیے تو جو ہے ہم اللہ اس کے رسول کو اللہ کو اور اس کے رسول کے جو ہے احکامات کو جو ہے نا ہم تھامے ہوئے ہیں،
दरअसल जो है ना, हम लोग जो है ना उसका मजाक उड़ा रहे हैं। अगर दरहकीकत मुसलमान आलम अगर इस चीज़ को मजबूती से थामे होते तो फिरका फिरका नहीं होते। तो इससे ये पता चला कि हम लोग जो तमाम आलम इस्लाम जो है इस वक्त तफरीका का जो शिकार है, उसकी वजह ये है कि ना वो कुरान करीम के ऊपर जो है ना मुकम्मल जो है ना उसके आमिल हैं, ना हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ऊपर जो है ना वो अमल पैरा हैं। कुरान करीम का तो ये हुक्म है कि ला तुफरिकु, तुम फिरका फिरका मत हो जाओ। और फिर हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, ला तुकफ्फिरु अहलल क़िबला, जो तुम्हारे क़िबले की जो है, जो तुम्हारे क़िबले की तरफ रुख करके इबादत करे तुम उसको काफिर मत बोलो। अब कुरान और हदीस की रोशनी में एक फ़िरके वाला दूसरे फ़िरके वालों को जो है ना काफिर करार दे रहा, तो अब ये बताओ क्या वो उनका जो है ना हदीस के ऊपर अमल है, क्या उनका कुरान करीम पे अमल है? ये तकफीरबाजी आई कहाँ से भाई आपके पास? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में क्या कोई सहाबी किसी सहाबी को कुफ्र के फतवे दिए? ये तकफीरबाजी कहाँ से शुरू हुई? ये तकफीरबाजी जो है जब से मुसलमान हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पयाम को गैर मुस्लिमीन में पहुँचाना जब बंद कर दिए, रोक दिए, वहाँ पे फिर दूसरा काम इनको नहीं रहा। तो ये एक सस्ता काम था, आपस में बैठे हुए हैं अपने लोगों में, अपने हलके में, अपने मुरीदों के और अपने चेलों के हलके में बैठे हुए हैं। अब दूसरे फ़िरके की जो है ना कोई छोटी मोटी जो है उनके अंदर किसी किस्म की अकायद के मामले में, किसी मामले में कोई चीज़ कमी पेशी नज़र आ गई, उसी को जो है ना लेके बयान करके जो है ना इतने मोटे मोटे किताबें उसके ऊपर, और दलाइल कहाँ से? कुरान और हदीस से। मुसलमान को जो है काफिर बनाने के दलाइल कुरान और हदीस से। मौलाना मौदूदी के खिलाफ इतनी मोटी किताब लिखी गई, मौलाना मौदूदी का असली चेहरा कुरान और हदीस की रोशनी में, ये लिखने वाले कौन? ये हमारे देवबंदी हजरत। मगर जो है ना किसी भी फिरके वाले को ये तौफीक नहीं हुई कि वो यहूदियों के खिलाफ कोई किताब लिखे, मुशरिकीन के खिलाफ किताब लिखे, आर्य समाजों के खिलाफ जो किताब लिखे। रंगीला रसूल जो है ना इतनी जो है गंदी किताब जो है ना लिखी गई उस जमाने में, किसी मौलवी की तौफीक नहीं हुई कि उसके खिलाफ में जो है ना किताब लिखे। तो ये क्या है? ये दरअसल जो है तबलीग का काम छोड़ देना, यही है कुरान और हदीस की नाफरमानी, जिसकी वजह से जो है ये आपस में एक दूसरे की तकफीरबाजी, एक दूसरे को बुरा भला बहना बोलना, और एक दूसरे को जो है ना खिलाफ जो है ना कुफर के फतवे जो है ना शादिर करना, खुद के ऊपर भी जो है ना दूसरों की तरफ से कुफर के फतवे, इनकी तरफ से दूसरों को जो है ना कुफर के फतवे, सिर्फ तकफीरबाजी का जो है ना बाजार गर्म करके जो है ना ये लोग आपस में खुश हो रहे हैं कि हम जो है ना दीन का बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। अगर ये लोग जो है बाहर काम करने को अगर निकल जाएं, इस्लाम को जो है ना अगर मुशरिकीन में मुशरिकाने हिंद के पास अगर पहुंचाने के लिए अगर ये निकल जाएं, तो ये इनको जो है ना फुर्सत ही नहीं मिलती। जैसा हमारी जमात का हाल जो है, हमारे को फुर्सत ही नहीं है ये आपस के जो है ना झगड़ों में पड़ने की। हम आर्य समाजों के जो है ना उनके सवालों के जवाब दे रहे हैं, तो जो है ना ब्रह्म कुमारी के जो है ना उनके सवालों के जवाब दे रहे हैं, वो त्रिता सत्यानंद जो कुछ है वो है, हाँ सिद्धांत, त्रिता सिद्धांत वालों के जो है ना वो लोग तो जो है ना बाज़ाब्ता मुसलमानों को पकड़ पकड़ के गांव गांव फिर के जो है ना उनको लिया के अपने आश्रम में लिया के उनकी तरबियत कर रहे हैं, कुरान और सुन्नत से दूर कर रहे हैं। क्या कोई मौलवी वहाँ तक पहुँचा उनके पास? ये सीधी सीधी सी तबलीग है, ये आसान तबलीग है, नमाज को चलो बोल के बोलना जो है ना ये कोई बहुत बड़ा मसला नहीं है। ना उसमें तुम्हारे को जो है ना पत्थर खाते, ना कोई जो है ना तुम्हारे पे जो है ना कोई एफआईआर दर्ज करता कि भाई इन्होंने हमारे को ज़बरदस्ती नमाज पढ़ने के लिए ले जा रहे हैं, लिहाजा इनको जो है ना जेल में डालो। कोई पुलिस में जाके शिकायत नहीं करता कोई मुसलमान कि इन्होंने आके जो है ना हमारे को ज़बरदस्ती कट्टों में से उठा रहे हैं, हमारे को हम यहाँ बैठे हुए बातें करते हुए बैठे हुए हैं, ये लोग आके हमारे को नमाज के लिए बोल रहे हैं भाई। मगर जब आप जाएंगे किसी काफिर के पास, किसी मुशरिक के पास जाएंगे, और जब जाके जब आप उसको दीन समझाएंगे, इस्लाम समझाएंगे, और उसको जब जब आप दाखिल इस्लाम करने की जब बात करेंगे, तो वहाँ पर
मसले पैदा होते, जब आपके ऊपर जो है ना पत्थरबाजी होती, जब आपके ऊपर जो है ना लान तान होता, जब आपके ऊपर जो है ना FIR करती, जब आपको जो है ना पुलिस के पास जाना पड़ता, हवालात में जाना पड़ता, जेलों में जाना पड़ता। यह है असल में नबियों वाला काम। तो नबियों वाले काम की सुन्नत छोड़ देने की वजह से यह बला जो है ना इनके गले में पड़ गई कि ये लोग आपस में एक दूसरे को जो है ना कुफ्र के फतवे दे लेते बैठे हुए। कैसे कैसे बड़े बड़े उलमा जो है ना उनको इसकी तौफीक ही नहीं हो रही। आज अगर सिर्फ ये तबलीगी जमात के लोग अगर ये तहिया कर लें कि हमारी जो जमात हैदराबाद से जो निकल रही जमात, आज इसमें जो है इतनी जमातें जो है ना, कोई नलगुंडा जा रहा, कोई जो है इधर करनूल जा रहा, कोई कड़पा जा रहा, कोई दिल्ली जा रहा, कोई किधर जा रहा, अब ये लोग तो अमेरिका तक, लंदन, जापान तक जा रहे हैं इस्लाम पहुंचाने के वास्ते, और वहाँ पे किसको ढूंढ रहे हैं? मुसलमानों को। जापान में भी जाके मुसलमानों को तलाश कर रहे हैं, अमरीका में भी जाके मुसलमानों को तलाश कर रहे हैं, यहाँ हैदराबाद के अतराफ में भी नलगुंडा, कड़पा, करनूल भी जाके वहाँ पर मुसलमानों को तलाश कर रहे हैं। उनकी इस्लाह कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, इस्लाह भी होनी चाहिए, मगर मुसलमान को अगर नमाज का अगर पाबंद बनाना है, रोजे का अगर उसको पाबंद बनाना है, जकात अगर उससे अगर तुमको पाबंदी से अगर लेना है हिसाब किताब से, तो लाजिम है कि तुम जो है ना उसके ऊपर जो है ना हुकूमत का डंडा चलाओ। जब तक आप जो है दीन का निफास नहीं करेंगे, दीनी हुकूमत कायम नहीं करेंगे, आप मुसलमान को जो है ना पक्का मुसलमान नहीं बना सकते। जैसे कुछ दिन पहले तक जो है ना सऊदी अरब का जो हाल था, मैं सऊदी अरब में रह के आया हूँ, अजा होते ही जो है ना किसी की मजाल नहीं है कि वो अपने शटर जो है ना दुकान का खुला रखे। बाज़ दफ़ा तो बाज़ लोग हैबत में जो ना दुकान का शटर खुला रख के जो है ना मस्जिद को भाग जाते थे। जैसी वो गाड़ी आती अमर बिलमारूफ वालों की, तो गाड़ी का वो आवाज़ सुन के उनके आवाज़ वो हय्या अलस्सलाह सल्लु या जमा बोलते, जैसी उनकी आवाज़ सुने आती, लोग जो है ना वो उनको गिरफ्तार करेंगे, उनके डर के मारे जो है अपना काउंटर अपनी दुकान का छोड़ के जो ना मस्जिद की तरफ भाग जाते। तो ये ऐसा क्यों है? ये हुकूमत है बोल के ना, तो वहाँ नमाज की भी पाबंदी होती, और रमज़ान में किसी की मजाल नहीं है कि जो ना कोई होटल खुली रखे, कोई खाने पीने की चीज़ जो ना रोड पे बेचते हुए कोई ठहर जाए, कोई ठेला वाला लगा के, दिन भर कोई चीज़ आपको खाने की नहीं मिलती, चाहे आप रोज़ा रहो या मत रहो, मगर पाबंदी होती उसकी। तो पाबंदी जो है आप दीन को निफास करके, दीन को कायम करके, हुकूमत का ख़याम करके जो है ना दीन को सही तरीके से नाफिज कर सकते। गली गली में जो ना दीन नाफिज होता आपके, फिर आपको ना शराब के अड्डे मिलते कहीं, ना कहीं कोई जुबे खाने मिलते, ना आपको जो ना ये थिएटरा मिलते, ना जो ना औरतों के साथ कोई बेहुरमती होती, ना कोई उनको छेड़ता। हर तरह का सुकून और अमन जो है ना वो सिर्फ और दीनी हुकूमत के क़याम में है। तो इसकी अगर कोशिश नहीं करे और खाली खुली जो है ना अगर हम जमातें लेके फिर के जो है ना 100 साल से काम कर रहे हैं ना ये जमातें, पूरे के पूरे कितने पक्के मुसलमान बने वो लोग जो दीन की खिदमत जो कर रहे हैं, उनके अपने ख़ानदान में लोग पक्के मुसलमान आज तक नहीं बने। पक्के मुसलमान अगर अपने आप को बनाना है या और जो है ना तमाम मुसलमानों को अगर पक्के मुसलमान बनाना है, तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम जो है ना तबलीग इस्लाम करें। जिस मुल्क में भी हम रहते हैं, चाहे हिंदुस्तान में हों, चाहे पाकिस्तान में हों, चाहे दुनिया के किसी भी मुल्क में हों, उस मुल्क के जो है ना दूसरे, और फिर ये उनका हक है, ये इस्लाम हमारी जो है ना जागीर नहीं है, ये कुरान करीम मुसलमानों की जागीर नहीं है ये, और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है रात सजदों में जो रो रहे के जो दुआएं किए हैं मुसलमानों के लिए दुआएं नहीं किए। आप जो रोते थे सजदों में जो रोते थे, उम्मती उम्मती, उम्मती से मुराद सिर्फ मुसलमान नहीं है उसके अंदर शामिल, उम्मती से मुराद जिसकी तरफ आप भेजे गए थे, काफ़तुल लिन्नास, तमाम इंसानियत के लिए जो आप भेजे गए थे, तमाम इंसानियत के लिए आप रोते थे, जिसमें अबू जहल भी था, या अबू सुफियान के लिए भी आप रोते थे, अबू जहल के लिए भी आप रोते थे, ये शीबा उदबा वगैरह जो दुश्मन है ना इस्लाम जो थे, इन सब के लिए आपके आंखों से आंसू बहते थे। मगर आज जो है ना कौन है मुसलमान जो मोदी के लिए जो आंसू बहाता हो, जो योगी के लिए जो है ना दुआएं करता हो कि अल्लाह तू उसको हिदायत दे, दाखिल इस्लाम कर। हम जो है वो गैर उन्हें भाई वो अपने जो है ना दूसरे धर्म का जो है ना वो जो पालन कर रहा है या उसके ऊपर जो चल रहा है उसके माँ बाप की देन है, वो उसका मजहब उसको, और आपका मजहब आपका इख्तियार ही नहीं है। आप मुसलमान अगर पैदा हो गए हैं तो ये आपके आपके माँ बाप की वजह से आप मुसलमान हैं।
आपका इख्तियारी तो दिन नहीं है ना, ये आप इख्तियार तो नहीं करे इसको। कुछ लोग हैं जो अपना जो है पुराना धर्म छोड़ के जो है ना अपने आप को कंप्लीट करने के लिए इस धर्म में, इस धर्म की तरफ जो है ना आए हुए हैं, वो चंद लोग हैं वो। मगर ज़्यादातर तो जो मुसलमानों की जो आबादी है वो अपने माँ बाप की तरफ से है, तो फिर उनका क्या कसूर है? जो आप अपने आप को जो है ना जन्नती कह रहे हैं ना, मुसलमान होने की हैसियत से हम जन्नती है, मरते उन्हें जहन्नुमी है उन्हें, उसका क्या कसूर है भाई जहन्नुमी जाने का? पैदा तो उसको अल्लाह, आपके अकीदे के मुताबिक पैदा उसको अल्लाह ही किया ना, हमको भी अल्लाह पैदा किया। अल्लाह हमको यहाँ पैदा किया तो हमारे क्यों कौन से आमाल जो थे ना दुरुस्त थे जो हम जो मुसलमानों में पैदा हुए, और उसके क्या जो है ना आमाल थे जो वो वहाँ पैदा हुआ? वो वहाँ पैदा हुआ, आप यहाँ पैदा हुए, मगर आपको जो है ना अल्लाह ताला ये ड्यूटी दिया कि आप जो है इस दीन को उन तक पहुँचाओ। ये एक आजमाइश है ये हमारे लिए भी और उनके लिए भी। उनके लिए भी ज़रूरी है कि वो सही रास्ता तलाश करें, सही दीन की तरफ जो है ना तवज्जो करें। हालांकि आजकल जो है ना दीन अगर उन तक नहीं पहुंचा बोले तो वो भी बात गलत है। आजकल जो है ये ख़बरों का पहुंचाना, आजकल ये मीडिया, ये इतनी चीज़ें जो है ना आम हो गई हैं, घर घर में जो है ना इस्लाम की बातें पहुँच रही हैं, बुराई भी पहुँच रही है जितने तेज़ी से, अच्छाई भी उसी तेज़ी से जो है ना लोगों के घरों तक पहुँच रही है। अब लेने वाले जो है ना उससे अच्छाई लेने वाले अच्छाई ले रहे हैं, बुराई लेने वाले जो ना बुराई ले रहे हैं। मगर मुसलमानों का यह फ़र्ज़ अव्वलीन है कि इस वक्त जो है हमारे को इतनी आसानी है मीडिया के ज़रिए से और भी बहुत सारी सहूलतें ऐसे हैं कि हम आसानी से जो है ना इस्लाम को उन तक पहुँचा सकते हैं। अगर हम उन तक इस्लाम पहुँचा दें उसके बाद अगर वो नहीं मानते तो फिर वो काफिर हैं। काफिर वो जो है उस वक्त नहीं है जब तक कि वो इनकार ना कर दे दीन का। दीन का इनकार करने वाला वो काफिर है। काफिर के माने कुफर के माने होते हैं इनकार करने के। इस्लाम जब तक कि हम किसी मुशरिक के सामने पेश नहीं करते, वो मुशरिक है सिर्फ, वो अल्लाह की ज़ात में शिर्क कर रहा है, वो बुत परस्ती कर रहा है, मगर काफिर नहीं है वो। काफिर के ज़ुमरे में जो है ना वो उस वक्त ही आएगा जिस वक्त आप उसके सामने दीन को पेश करेंगे दलाइल के साथ। अब वो अगर इनकार कर दे, आपके दलाइल का जो है वो इनकार कर दे, दीन इस्लाम का वो इनकार कर दे, तो अब उसको कुफर का फतवा है उस पर, अब आप उसको काफिर कह सकते हैं, तब वो जो है ना सज़ा का मुस्तहिक है। आप उस तक जो है ना दीन ही नहीं पहुंचाए, अब वो अब उसको जो है ना वो क्या कहना चाहिए उसको, ना समझी की वजह से बोलो या उसके अपने माहौल में रहने की वजह से। और बहुत सारे हिंदुओं से हमारी मुलाकात होती तो अब उनके दीन के बारे में या उनको बोले कि भैया तुम ये पूजा पाठ ये सब चल रहा है भाई, हमारे हमारे माँ बाप की तरफ से, हमारे लोगों की तरफ से हम लोग ये सब कर रहे हैं। उनको खुद खबर नहीं है कि उन्होंने पूजा क्यों कर रहे हैं, उनको खुद पता नहीं है कि उन्होंने ये जो पूजा कर रहे हैं किसी मूर्ति के सामने जो झुक रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं, उसका मकसद क्या है। उनको इतना पता है कि इसके अंदर भी जो है ना परमात्मा है और जो है ना इसके अंदर भी ईश्वर छुपे हुआ है, लिहाजा हम इसके अंदर इसके सामने झुक रहे हैं, बस इतनी खबर है उनको। उनके दीन के बारे में उनको भी नहीं मालूम। तो ये मुसलमानों की ड्यूटी है, ये मुसलमानों की जो है ना इस वक्त जो है ना फ़र्ज़ अव्वलीन है कि ये जो है ना इसको अपनी ड्यूटी समझते हुए, अपनी एक ज़िम्मेदारी समझते हुए इस्लाम को जो है गैर अक़वाम तक पहुँचाएँ। अब अल्हम्दुलिल्लाह फिर भी जो है ना कुछ जमातों का जो है ना रुझान इस तरफ हो रहा है, ये अल्लाह का बहुत बड़ा फ़जल है। मगर क्या फ़ायदा? वो फ़तेह क्या है, वो ईमान फ़तेह इस्लाम बड़ी चीज़ है, मगर ये वो दिन है कि ईमान काम ना आएगा। इस्लाम के फ़तेह के बाद जो है ना ईमान का लाना जो है फिर वो किसी काम का नहीं होता। तब यही हाल है इन लोगों का। अब मार खा रहे हैं ज़बरदस्ती के जो है ना, वो लोग बोल रहे हैं कि जय श्री राम बोलो। आज तक ये लोग राम और कृष्ण को नहीं पहचान सके। तमाशा तो ये है, राम कौन है, कृष्ण कौन है, गौतम बुद्ध कौन है, ये कौन है नहीं मालूम। उनकी किताबें लेके चतुर्वेदी बन गए, उनकी किताबों में से कुछ कुछ जुमले पढ़ के जो है ना, कुछ हमारे पास के तकरीरें हैं, कुछ हमारे पास की किताबें जो है ना ले लेके उसमें से कुछ सीख लेके कुछ पढ़ लेके चतुर्वेदी बन गए। मगर वो जो किताब लाने वाला कौन है वो नहीं मालूम, और ना किताब लाने वाले के ऊपर ईमान है इनका। फिर वो किताब पढ़ के फ़ायदा तुम्हारा क्या है? कुरान करीम में तो हमारा ईमान है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान नहीं है, लाने वाले पे ईमान नहीं है, तो फ़ायदा क्या है? बात है ना भाई, उसूल की बात है ना भाई। किताब जिसके ऊपर नाजिल हुई, वो जिसकी किताब है, जो उसका मालिक है किताब का,
वो मालिक को आप जो है ना पशुपिश डाल के आप उसकी किताब से इस्तेफादा कर रहे हैं, आपको हक ही नहीं पहुंचता इससे इस्तेफादा करने का। तो आप वेद और शास्त्र जो पढ़ रहे हैं, गीता जो पढ़ रहे हैं आप, बड़े लहक लहक के चहक चहक के बहुत सारे उलमा पैदा हो गए, बड़े बड़े स्टेज सजा के जो है ना चतुर्वेदी के नाम अलकाब लगा के पढ़ रहे हैं। अब इनसे ज़रा पूछो भाई, ये किताब लाने वाले जो ये जो लोग हैं उनके ताल्लुक से आपका क्या ख्याल है? भाई हो सकता है वो भी जो है नबी होंगे, हो सकता है, डरते डरते। तहकीक इनकी अपनी कुछ भी नहीं है उस मामले में, तो तहकीक करना था, तहकीक करके जो है अगर इनके बारे में अगर समझ जाते तो ये तो हज़रत क़िबला आलम का जो है ना हमारे पे जो है ना बेइंतहा जो है ना करम है, आपका एहसान है, आपका ये एहसान अजीम है कि हिंदुस्तान के ये जो अवतार हैं इनकी इज़्ज़त जो है हमारे अंदर कायम की आप। जिस तरीके से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ईसा और मूसा की इज़्ज़त, अरब में कोई इज़्ज़त नहीं थी उनकी, ईसा अलैहिस्सलाम की, मूसा अलैहिस्सलाम की कोई इज़्ज़त नहीं थी, वहाँ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो ना उनकी इज़्ज़त कायम जिस तरीके से किए, उसी तरीके से हज़रत क़िबला आलम जो है मौलाना सैयद सिद्दीक़ हुसैन साहब क़िबला क़द्दस अल्लाह सिरुल अज़ीज़ हमारे को जो है ना बताए कि इनका मकाम क्या है, राम कौन है, कृष्ण कौन है, ये महात्मा गौतम बुद्ध वगैरह क्या हैं, और ये व्यास मुनि कौन है, ये वगैरह वगैरह जितने भी इनके अवतार हैं इनके बारे में जो ना हमको जो है ना बखूबी इल्म जो है ना आपकी तरफ से हमको अता हुआ। तो आज हम धड़ल्ले से जो है ना ये मिंबर से जो है ना मिंबर बैठा के राम और कृष्ण का नाम लेना जो है ना ये बच्चों का खेल नहीं है। मस्जिद के अंदर मिंबर पर ठहर के राम और कृष्ण को जो है सिवाय गालियों के उनकी उनका इज्जत उनकी इज्जत नहीं की गई आज तक। वजह उसकी यही है कि आज जो है ज़बरदस्ती जो है ना जय श्री राम के नारे लगवाए जा रहे हैं। वो जो आमन तो मलाइकती ही वो कुतुबी ही वो रसूली ही वल यौमिल आखिरी वल खैरी खर शर्री ही वल बास बादल मौत, जो वो जो ईमान मुफसल जो है वो हम ज़बानी पढ़ लिए, तमाम मुसलमान ज़बानी पढ़ लिए, मगर वो जो तमाम अंबिया पे और तमाम रसूलों पे और तमाम किताबों पे जो ईमान लाने की जो बात थी वो सिर्फ जो है ना ज़बानी ला लिए मगर पहचाने नहीं, गौर व फिक्र ही नहीं करे कि हम कितने अंबिया पे जो है ना ईमान ला रहे हैं, कितने रसूलों पे हम ईमान ला रहे हैं, कितने किताबों पे ईमान ला रहे हैं। वो आज़म खान साहब जो है एक तकरीर में फरमा रहे थे कि हमारे मुसलमानों के पास चार किताबें हैं हमारी, ये इनकी अपनी किताबें हैं कहते चार, इनको ये खबर नहीं है, ज़बूर भी इनकी अपनी है, इंजील भी इनकी अपनी है, तौरात भी इनकी अपनी है, कुरान भी इनकी अपनी है, एक शौहर के चार चार बी चार चार जो एक औरत के चार चार शौहर, अब किसके किसके ऊपर आप अमल करेंगे भाई? चारों किताबें हमारे हैं बोल रहे हैं ना, सिर्फ इस वजह से कि कुरान करीम में उनका नाम आ गया। तौरात तो जो है वो मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर नाज़िल हुई किताब है, वो ज़बूर दाऊद अलैहिस्सलाम पे, और इंजील जो है वो ईसा अलैहिस्सलाम की शरीयत है, ईसा अलैहिस्सलाम की बातें, ईसा अलैहिस्सलाम का दीन है, उसके अंदर सारे मामले वो हैं। हमारा उससे क्या ताल्लुक है, इस्लाम का उससे क्या ताल्लुक है? इस्लाम का ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ जो है ना ये किताबें कुरान करीम से है, गो के सारी किताबें कुरान करीम में जमा हैं, मगर हम जो है हमारा ईमान जो है कुरान करीम पे होने की वजह से हम उन किताबों पर भी ईमान लाए हुए हैं जो इससे पहले नाजिल हुई, कुरान करीम से जो पहले किताबें नाजिल हुई, मगर अब मुसलमानों के तसव्वुर में सिर्फ वो चार किताबें रह गई और बाकी के अंबिया के साथ 27 अंबिया का दूसरे कुरान करीम में है, और कोई नबी बगैर किताब के नहीं है, हर नबी के साथ कोई ना कोई किताब, कोई ना कोई सहीफ़ा, कोई ना कोई जो है ना उनके साथ वो आया हुआ है, तो फिर ये दूसरे अंबिया के साथ क्या है? इस पर गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है। तो लिहाजा ये वेद और ये पुरान और शास्त्र वगैरह ये जो कुछ भी है ये सोहफ़ इब्राहिम जिसको कहा गया वो उन्हीं में से जो है ना ये इनका मामला है। सोहफ़ इब्राहिम जो है ना वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो सोहफ़ है उनका जिक्र तो कुरान करीम में नहीं है, सोहफ़ कहा गया बस, सोहफ़ यानी सहीफ़े यानी किताब। तो यहाँ ब्रह्म ऋषि के मानने वाले हैं और ईसाइयों में जो है ना उनको ब्रह्मा के नाम से उन्हीं को याद करते हैं और मुसलमान उनको इब्राहिम के नाम से याद करते हैं, तो लिहाजा वो एक ही वजूद के तीन नाम हैं, ब्रह्म ऋषि जिसको कहा जा रहा है वो, और ब्रह्मा जिसको अब्राहम जिसको कहते हैं ये ईसाई, और मुसलमान जिनको इब्राहिम कहते हैं, वो तीनों जो है ना वजूद एक ही वजूद के तीन नाम हैं, और उनके जो पर जो नाजिल जो हुई किताबें हैं वो हैं ये वेद वगैरह जो जो किताबें। तो इसके ऊपर जो है ना रिसर्च करने की ज़रूरत थी, रिसर्च करके इसके ऊपर अगर काम करते
तो हिंदुस्तान जो है ना कोई बड़ी बात नहीं थी कि चंद महीनों में बोलो सालों में ये लोग जो है सारे के सारे दाखिल इस्लाम होते, अगर उनको हकीकत समझाई जाती कि धर्म क्या है, दीन क्या है और इस्लाम दरअसल है क्या, इस्लाम कोई नया मज़हब है या जो है ना आपके धर्म से भी इसका कोई ताल्लुक़ है, इसका कोई कनेक्शन है, ये बताने की ज़रूरत थी। बरा इसके सारे तफसीलात हमको मालूम है, मेरा उसके लिए अभी वक्त नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिक यौमिद्दीन, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, इहदिनस सिरात अल मुस्तकीम, सिरात अल लदीन अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वल दालीन, आमीन। खुसूसियत से हमारे पास दीनदार अंजुमन के मस्जिदों में ये खुतबे सानी में सूरह फातिहा तिलावत की जाती है और इसका तिलावत करना दरअसल हमारे यहाँ जो इसका ख़ास उन्वान जो है वो अल्लाह ताला की जो है हम कायम करने के लिए है। तो जब तक के सारी दुनिया में अल्लाह ताला की हम कायम नहीं हो जाती, ये सूरह फातिहा का तस्करा जो है हमेशा होता रहेगा, हर नमाज़ों में जो है ना इसको पढ़ते हैं। तो अल्लाह ताला की हम तमाम तारीफ़ें, अल्लाह ताला फरमाता है इसमें कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का रब है। तमाम जहानों से मतलब जिस जहान में हम इस वक्त मौजूद हैं ये सिर्फ़ एक जहान नहीं है बल्कि और भी कई जहान हैं। अब आजकल साइंसदान जो है इल्म फलकियात से जो है जिसका जिनका ताल्लुक़ है वो लोग इसके बारे में जो है इल्म नुजूम के जानने वाले, इल्म फलकियात के जानने वाले जिनको जिनके बारे इसके बारे में कहते हैं कि ये जहाँ जिसमें हम लोग मौजूद हैं ये तो बिल्कुल छोटा सा जहाँ है, बल्कि एक बड़े बर्तन में एक राई का दाना अगर रख देंगे तो उसकी क्या हैसियत है कायनात में जो है ना, हमारी इस दुनिया की, हमारी इस ज़मीन की जो है ना उतनी भी हैसियत नहीं है। इसके अलावा भी जो है ना और कायनात है और कई सूरज है, कई ज़मीन है, कई जो है ना चाँद हैं। तो ये अल्लाह ताला जो इसमें आलमीन का जो जिक्र किया हुआ है इससे ये पता चलता है कि सिर्फ ये एक आलम का वो रब नहीं है बल्कि और भी बेहिसाब आलम है उसके, जो उसका रब है, उसका पालने वाला है। और रब जो है वो बतदरीज जो है रुबूबियत करने को जो है ना रब कहते हैं, पालना जिसको कहते हैं। जैसा बाप जो है अपने बच्चों को पालता है तो बच्चे जो छोटे होते हैं छोटे से आहिस्ता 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 एक जवान होते हैं, जवान होने के बाद जो है ना बुढ़ापे तक पहुँचते हैं। तो पालने का जो मामला है वो जैसा दरख्त को हम पालते हैं या कोई जानवर पालते हैं या कोई चीज़ पालते हैं तो वो चीज़ पालने वाली चीज़ एक जगह रुक नहीं जाती बल्कि बतदरी जो है ना वो इर्तका होते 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 वो एक कमाल दर्जे को जो है ना पहुँच जाती। तो उसके पालने वाले को रब कहते हैं। तो अल्लाह ताला रब्बुल आलमीन जो है तो ये आलम को भी अल्लाह ताला जो है ना इसी तरीके से इर्तका जो है ना दे रहा है। तो ये कायनात इस जगह रुक नहीं गई, ये एक ज़मीन बना के अल्लाह ताला जो है ना रुक नहीं गया उसका काम। अल्लामा इक़बाल फरमाते हैं कि आती है अभी ये कायनात ना तमाम है शायद, आती है दमा दम की सदाए कुन फयकुन। तो ये धमाके अभी हो रहे हैं, वो जो बिग बैंग का जो धमाका हुआ था जिसके ज़रिए से जो है ना ज़मीन बनी बोल के जो साइंटिस्ट जो बोलते हैं ना, तो ये धमाके अभी जारी हैं। ये अल्लाह ताला जो है ना इस कायनात को रोका नहीं, मुसलसिल ये जो है ना कायनात जो है ना बढ़ते जा रही, फैलते चले जा रही। एक प्रोफेसर हैं अहमद रफ़ीक साहब, मोहम्मद अहमद रफ़ीक साहब नाम है उनका, वो बोलते हैं कि जो है अगर अल्लाह ताला जितने भी लोग आदम अलैहिस्सलाम से लेके अब तक और क़यामत तक जितने भी लोग दुनिया में पैदा होंगे और सबसे अगर अल्लाह राज़ी हो गया और उसमें से हर एक बंदे को, एक एक बंदे को अगर एक एक जो है ज़मीन, जितनी ये ज़मीन है ये जिसमें हम लोग हैं, एक एक ज़मीन अगर एक एक बंदे को अगर दे दिया तो सबको बांटने के बाद भी जो ना और जो ना कायनात में जो है ना बाकी रह जाएगी ज़मीन, इतना है ये। वो जो हदीसों में जो जन्नत का जो जिक्र है उसके अंदर एक दरख्त जो है ना सुबहान अल्लाह बोलते एक दरख्त लग जाता है उसके अंदर, उसके साय में जो है ना आप घोड़ा लेके 70 साल तक जो है ना दौड़ते रहते तो उसका साया कम नहीं होता। तो वो सिर्फ बातें नहीं है, वो हकीकत भी है, ऐसी कायनात है अल्लाह ताला की। तो बहरहाल अल्लाह ताला जो है ना इस तरीके से वो रब्बुल आलमीन है।